कि कुछ इस तरह मैं अपना साथ रख लेता हूँ, कि कुछ इस तरह मैं अपना साथ रख लेता हूँ, जब सहारे की बात आती है तो खुद के कंधे पे अपना हाथ रख लेता हूँ। अब मैं कुछ डिफरेंट सुनाता हूँ, और कुछ आज कुछ लोगों ने सोशल टॉपिक्स के ऊपर भी सुनाया, तो फिर मैं उसके बाद आऊँगा। कि इस बेलगाम भागती उम्र में लोगों के साथ छूट रहे हैं, इस बेलगाम भागती उम्र में लोगों के साथ छूट रहे हैं, अनजानों से राबता हो रहा है और अपनों से तालुकात टूट रहे हैं। अनजानों से राबता हो रहा है और अपनों से तालुकात टूट रहे हैं, अब रिश्तों के बिखरने की कगार बेकाबू में रहती है, अब रिश्तों के बिखरने की कगार बेकाबू में रहती है, क्योंकि ये लहजा, ये लफ्ज, ये जुबान अब कहाँ हमारे काबू में रहती है, क्योंकि ये लहजा, ये लफ्ज, ये जुबान अब कहाँ हमारे काबू में रहती है, और तमाम बातें बोल जाते हैं लोग गुस्से में, और तमाम बातें बोल जाते हैं लोग गुस्से में, और सबसे ज्यादा दुख तब होता है, और सबसे ज्यादा दुख तब होता है जब उनकी हर बात मतलब की नहीं होती, मगर हर बात का मतलब होता है। अब ये कुछ सोशल टॉपिक चल रहे हैं, जैसे अभी हमारे यहाँ पे धर्म के ऊपर, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर है। मेरे ख्याल से इतने सारे ऑडियंस हैं, शायद किसी को अच्छा लगे और किसी को अच्छा ना लगे, पर ये मेरे ऊपर नहीं लेना, मैं एक लिखने वाला हूँ तो उस तरीके से मैंने इसको लिखा है, तो उसी तरीके से सुनना। कि ये अलग अलग लोगों के साथ रहने की बात नहीं होती, ये अलग अलग लोगों के साथ रहने की बात नहीं होती, नहीं होता ये मेरे साथ अगर मेरी जात नहीं होती, नहीं होता ये मेरे साथ अगर मेरी जात नहीं होती, ना तिलक लगाता ना सर पर टोपी पहन कर चलता, ना तिलक लगाता ना सर पर टोपी पहन कर चलता, बिना किसी जात धर्म पूछे सबके साथ घर से निकलता, बिना किसी जात धर्म पूछे सबके साथ घर से निकलता। और अब ये हकीकत नहीं मालूम पड़ती, ये हकीकत नहीं मालूम पड़ती जैसे सदियों पुराने किस्से हों, ये हकीकत नहीं मालूम पड़ती जैसे सदियों पुराने किस्से हों, अब देश का जो हाल हो रहा है मानो एक ही घर के चार हिस्से हों, अब देश का जो हाल हो रहा है मानो एक ही घर के चार हिस्से हों, और यहाँ तो किसी का भगवा किसी के हरे रंग का भेष है, यहाँ तो किसी का भगवा किसी के हरे रंग का भेष है, तिरंगे पर ये दोनों रंग है, ये हर मजहब का देश है, तिरंगे पर तो ये दोनों रंग हैं, ये हर मजहब का देश है। और आज ये सब देखकर मैं इतना हताश ना इतना नम हुआ होता, ये सब देखकर आज मैं इतना हताश ना इतना नम हुआ होता, ए खुदा काश बिना जात बिना धर्म के मेरा जन्म हुआ होता। और कुछ और लिखा है दोस्ती के ऊपर और प्यार के ऊपर, कि यार मैं ना अब दिल में इतना फितूर नहीं रखता, यार मैं ना अब अपने दिल में इतना फितूर नहीं रखता, हाँ रखते होंगे लोग दिल से दूर मुझे मगर मैं उन्हें दूर नहीं रखता, हाँ रखते होंगे लोग दिल से दूर मुझे मगर मैं नहीं दूर रखता। और अब छोटी सी जिंदगी है यार, कितनों को दिल से निकालोगे, वरना छोटी सी जिंदगी है यार, कितनों को दिल से निकालोगे, तुम तो ऐसे नहीं लगते क्या नई रोज के साथ नई शख्स को दिल से लगा लोगे, क्या तुम तो ऐसे नहीं लगते कि नई रोज के साथ नए शख्स को दिल से लगा लोगे, हाँ दिल तो पागल है, हाँ दिल तो पागल है हमेशा तलबगार ही होता है, हाँ दिल तो पागल है हमेशा तलबगार ही होता है, मगर तुम्हें पता है मोहब्बत हो या दोस्ती एक बार ही होता है। और मैंने कुछ एक और कुछ मतलब लेंथी सा लिखा था, उतना भी ज्यादा लेंथी नहीं है, बट हाँ लिखा था कि एक टॉपिक है, मैं वाईक्यू पे योर कोर्ट सबने शायद सुना होगा लिखने वाले हैं, तो उस पे मैं लिखता हूँ, एक टॉपिक मिला था कि तुम बिन, तो तुम बिन पे मैंने लिखा था कि तुम बिन सावन की बूंदें बदन को काटने को दौड़ती हैं, तुम बिन सावन की बूंदें बदन को काटने को दौड़ती हैं, पतझड़ के जर्द पत्ते मेरे टूटने का मुझे एहसास दिलाते हैं, मानो जैसे किसी अपने को खो दिया हो मैंने, जिस्म पीला बेहिस मालूम सा पड़ता है, आंख लाल होठ खुश तमाम लफ्जों को समेटे हुए लबों की दहलीज पर चुप्पी पहरा देने लगती है, गर्म हवाएं गाल पर थपाका सा मार जाती है, ठंडी पवन बदन के कमजोर छालों को फिर से जिंदगी अता कर गुजरती है, हर रोज ना जाने तकिया तले कितने बेजुबान अश्क अपनी जान खो बैठते हैं, और मुंदी आंखों की पलकें आहिस्ता से अपने पर एक दरिया समेटे बैठी रहती हैं, कि कभी तू आए सामने और आहिस्ता से
तेरे सामने वो समुंदर, तेरी निगाहों के सामने वो समुंदर बिखर जाए। तो दो लाइन मैंने ऐसे लिखी थी कि अब तुम बिन जीना दुश्वार लगता है, कि अब तुम बिन जीना दुश्वार लगता है, मुझे तो नफरतों में भी प्यार लगता है। तुम बिन जीना दुश्वार लगता है, मुझे तो नफरतों में भी प्यार लगता है। और तुमने कहा था तुम लौटोगी जरूर, और तुमने कहा था तुम लौटोगी जरूर, मगर मुझे ये उम्र भर का इंतजार लगता है। थैंक यू।